वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। ज़ारा एजाज बेटा, आपका पहला टेस्ट है ये, होम रो है। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कीबोर्ड को किसने इन्वेंट किया है? क्रिस्टोफर लेथम शोलिस। यस, शाबाश, ठीक है बेटा, आप टाइप करना शुरू कर दें। वेरी गुड। ये नॉर्मल पर लिखा है आपने? बेटा वेरी गुड, वेरी गुड। स्पीड है 64 और एक्यूरेंसी है 100%। इसका मतलब आपने गलती की ही कोई नहीं। बेटा वेरी गुड, शाबाश। आपको इस हिसाब से 25 में से पूरे 25 नंबर दिए जा रहे हैं। वेरी गुड अगेन।